हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल कमरीन खान। आई होप आप लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। आज मैं आई हुई हूँ गार्डन। देखिए आप देख सकते हैं, देखिए बहुत अच्छे फ्लावर लगे हुए हैं। ये देखिए आप लोग, वाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत लगे हुए हैं। ये देखिए, ये देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, वाह, ये किस चीज़ का पेड़? ये शायद कड़ी का पत्ता है। कड़ी का ही पत्ता है। ये फ्लावर्स लगे हुए हैं। बाकी यहाँ पास में पेड़ लगा हुआ है, शायद ये अमरूद का पेड़। अमरूद भी काफ़ी लगे हुए हैं, हमको लग रहा है बहुत ही ज़्यादा हैं। लगे तो हैं बहुत सारे। ये देखिए माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है। वाह, बहुत ही अच्छा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए, आप लोग प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा ये कैसा लग रहा है मेरा गार्डन। बहुत अच्छा है माशाल्लाह, देखने में बहुत ही खूबसूरत और प्यारा लग रहा है। ये देखिए, प्लीज़ आप लोग कमेंट्स करके प्लीज़ बताइएगा। जो कि देखिए, मम्मी के वहाँ प्यारा सा घर बना हुआ है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मेरा गार्डन ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट घर के लिए बहुत ही बड़ा है, हम लोगों के लिए। क्योंकि एक एक पौधा हमने बहुत ही दिक्कतों से अपनी मम्मी ने एक एक पौधा कैसे लगाया है हम ही लोग जानते हैं। इसीलिए मम्मी की हर चीज़ हमें बहुत ही अच्छी लगती है। देखिए, आप लोग कमेंट में बताइएगा मेरे मम्मी के लगाए हुए ये पेड़ कैसे हैं। ये देखिए, आप लोग कमेंट में बताइएगा। हमको ये फूल तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारे लगते हैं। ये देखिए, बहुत ही प्यारे। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। आप लोग कमेंट्स करके बताइएगा कि मेरा अम्मी का गार्डन कैसा लगता है। और प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए लोगों तक। और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।